दोस्तों आप लोगों के लिए इतनी मजेदार खांसी बहुत ज्यादा है। हाँ डॉक्टर साहब, खांसी बहुत तो ज्यादा प्लीज है। मेरी फिर मेहनत तो को जाया न फेफड़ों में जाने दर्द होगा। दीजिएगा। हाँ, फेफड़े आप लोगों खांसते को खांसते वीडियो मेरे मुंह में आ कैसी गए लगी थे। मैं ढकेल के सेक्शन अंदर बॉक्स घुसिए। में जरूर बताइएगा और ज्यादा मेरी गंभीर वीडियोस मसला है। को लाइक तुम शेयर, बिल्कुल कमेंट चिंता मत करो। और ये सब्सक्राइब एक करना शीशी ना है, भूलिएगा प्लीज। इसमें 2 ढक्कन सुबह धन्यवाद और 2 दोस्तों। ढक्कन शाम में लेना। फिर मुझे जैसी भी हालत है कल बताना आके। ठीक है। ठीक है, जल्दी जाओ। आज तो बड़ा खतरनाक मरीज आया था, उसके फेफड़े बाहर आ गए, उसने अंदर उकल लिए और देखो नाम मेरा हुआ। अरे हुआ क्या? खांसी ठीक नहीं हुई क्या? ये तो बहुत बढ़िया शीशी है, क्या हुआ? ना डॉक्टर साहब, खांसी ठीक नहीं हुई। अरे क्यों? पीना तुमने ये? डॉक्टर साहब, इस पे लिखा है सीसी का ढक्कन बंद रखना, तो पीती कैसे? अरे एक काम कर, तू तुझे दवाई की जरूरत ना, तुझे बरेली पागल खाने।